भारतीय वायुसेना के मालवाहक विमान का 7.5 साल बाद मिला मलबा। करीब 7.5 साल बाद भारतीय वायुसेना के एक मालवाहक विमान का मलबा मिला है। ये मलबा बंगाल की खाड़ी में करीब 3.4 किलोमीटर की गहराई पर पाया गया। दरअसल 22 जुलाई 2016 को विमान जब लापता हुआ था, तब उसमें चालक दल के 6 सदस्यों समेत 29 लोग सवार थे। वहीं रक्षा मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा एक ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल तैनात किया गया था। उसके द्वारा हाल ही में ली गई तस्वीरों की जांच की गई, तो उसमें पाया गया कि ये मलबा मालवाहक विमान AN-32 का है। वही मलबा चेन्नई तट से 310 किलोमीटर की दूरी पर मिला है।